अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक ड्राई कफ सिरप पर है। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा खुश्क खांसी है तो इस वीडियो को एंड तक देखें और इस सिरप को भी लाजमी इस्तेमाल करें। जो आपकी सांस की नालियाँ खुश्क हुई होती हैं, गला खुश्क हो जाता है या आपके गले में चुभन सी होती है, तो आप ये सिरप लाजमी यूज़ करें। जिस तरह का मौसम चल रहा है, खांसी होना आम सी बात है, ज़ुकाम भी साथ होना आम सी बात है, तो ये सिरप लाजमी इस्तेमाल करें, यानी कि आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आप इसको दिन में 1 चम्मच और दोपहर को भी 1 चम्मच लें। रात को आप इसको 2 चम्मच ले सकते हैं। इससे ये होगा, बहुत से लोगों को रात में बहुत ज़्यादा खांसी होती है, सोते ही उनको खांसी ऐसे शुरू होती है कि बस रुकती नहीं है। तो आप लोग समझ सकते हैं मैं किस तरह की खांसी की बात कर रहा हूँ। तो जिसको भी इस तरह की खांसी है तब भी ये सिरप यूज़ कर सकते हैं। आपको जिस तरह की भी खांसी हो, बलगम वाली हो, तो फिर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। किसी भी किस्म की खांसी के लिए कफ सिरप है ये। इसकी प्राइस की बात करें तो बहुत ही कम है और ये सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर और फार्मेसी से मिल सकता है। किसी भी किस्म का कोई सवाल या कोई पर्सनल मसले के लिए तो आप कमेंट में रब्ता कर सकते हैं, मैं आपके हर सवाल का जवाब दूंगा। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बेल के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नेक्स्ट नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।